हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू pranayarathod.com। आज हम ऐसी रेसिपी बनाने जा रहे हैं जिसे लोग बड़े ही चाव से खाते हैं। ये रेसिपी आपको किसी भी रेस्टोरेंट या फंक्शन के मेन्यू में ज़रूर मिलती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं शाही पनीर की। तो आइए देखते हैं शाही पनीर को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। 200 ग्राम हमने पनीर लिया है, जिसके हमने मीडियम स्लाइसेस कर लिए हैं। 2 से 3 हमने टमाटर लिया है, इसके भी हमने मीडियम स्लाइसेस कर लिए हैं। कुछ हमने खड़े मसाले लिए हैं, इसमें हमने दालचीनी, तेज़पत्ता, 2 से 3 इलायची, 2 हमने लौंग ली है और 3 से 4 हमने काली मिर्च ली है। 1 हमने प्याज लिया है, इसको हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। 2 से 3 हमने कलियां लहसुन की ली हैं। छोटा पीस हमने एक अदरक का लिया है और 1 हरी मिर्च ली है। 1 टेबलस्पून हमने देगी मिर्च ली है। हाफ टेबल स्पून हमने टर्मरिक पाउडर लिया है। 1 टेबलस्पून हमने कोरिएंडर पाउडर लिया है। हाफ टेबल स्पून हमने नमक लिया है। हाफ टेबल स्पून हमने काला नमक लिया है। 2 से 3 टेबलस्पून हमने क्रीम ली है, फ्रेश क्रीम। इसकी जगह पे हम मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून हमने कसूरी मेथी लिया है और कुछ पीसेस हमने काजू के लिए हैं। इसको हमने आधे घंटे पहले भिगो के रखा है। तो आइए अब हम शाही पनीर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। इसमें हम 1 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें कुछ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। इसमें टमाटर डालेंगे और इसको पकाएंगे। हम इसे ढककर पकाएंगे। हमें तब तक पकाना है जब तक टमाटर के छिलके अलग ना हो जाएं। तब तक ये पककर तैयार होता है, इतने हम प्याज और काजू का पेस्ट बना लेंगे। हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। इसमें हमने प्याज और काजू दोनों को मिक्स करके ये पेस्ट बनाया है। हमारे टमाटर का छिलका उतरने लग गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमारे टमाटर ठंडे हो गए हैं। अब इसे हम ब्लेंड करेंगे। हमने टमाटर को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब हम इसको छानेंगे ताकि हमारी ग्रेवी स्मूथ हो जाए। हमने पेस्ट को छान के तैयार कर लिया है। अब हम अभी इसी पैन का यूज़ करेंगे। अब हम दोबारा से पैन को गरम करेंगे। ऑयल डालेंगे अब हम इसमें। तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे। अब हम इसमें सबसे पहले मिर्च डालेंगे। हल्दी, धनिया पाउडर और इसको चलाएंगे। हमारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें ये पेस्ट डालेंगे।
तेल अलग हो गया है इसमें। अब हम इसमें काजू और प्याज का पेस्ट डालेंगे और इसको चलाएंगे। हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब हम इसमें नमक डालेंगे, काला नमक, कस्तूरी मेथी और इसको चलाएंगे। ग्रेवी अच्छे से मिलके तैयार हो गई है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। हमें ग्रेवी को थोड़ा थिक रखना है। अब इसको 2 से 3 मिनट तक हम ढक के पकाएंगे। हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसमें फ्रेश क्रीम डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। क्रीम हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें पनीर के स्लाइस डालेंगे और इसको 3 से 4 मिनट तक ढक के पकाएंगे। शाही पनीर बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। शाही पनीर बनके तैयार हो चुका है। आप इसे राइस और चपाती के साथ एंजॉय कीजिए। आशा है आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अपने एक्सपीरियंस मुझे pranya rathod.com पे शेयर कीजिए। थैंक यू।